जय हिंद दोस्तों। आज ये लगा का जो चार्जर पिन चेक करते हैं, प्रॉपर चार्जर पिन सही है तो हम लोग लगा के रखेंगे, थोड़ा गर्म होने के लिए देंगे। तो गर्म हो रहा है दोस्तों। यदि बैटरी डिस्चार्ज हो तो थोड़ा चार्ज कर लें, बूस्टर मशीन से बूस्ट कर दें। और गर्म हो रहा है, इसको हम थोड़ा बूस्ट किए थे, बैटरी डिस्चार्ज हुआ था। और चाइना मोबाइल में जो है यही जो है इसी जगह जो फंसा हुआ रहता है, जो कि बैटरी डिस्चार्ज हो जाता है। तो हम लोग बैटरी को थोड़ा चार्ज करेंगे और मोबाइल में जो घुसाएंगे बैटरी को करके, जो थोड़ी देर छोड़ना है, गर्म होने के लिए देना है। हाँ, ये ट्रिक तभी काम करेगा जब आपका चार्जर पिन सही रहेगा। तो चार्जर पिन चेक करने के लिए आपको बता दिए हैं, DC 20 रेंज में रखना है और चार्जर पॉइंट जो है लगभग 5 वोल्ट से कम और जैसे 2 वोल्ट से ऊपर रहना चाहिए। तो उससे क्या होता है, बैटरी सही तरीक़ा से चार्ज होता है। तो हम लोग को ये स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना और उसके बाद बैटरी को जो चार्ज करके थोड़ा देर लगा के रखना है। तो दोस्तों ये ट्रिक जो है बहुत अच्छा काम करता है। कभी कभी कस्टमर क्या होता है, मोबाइल जो है डिस्चार्ज होने के कारण छोड़ देता है और मिस्त्री के टेक्नीशियन के पास में लेके आता है। तो ये देखिए दोस्तों, हो गया बैटरी चार्ज।